हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि हमारे सामने एक बजाज कंपनी का बुलेट फर्राटा फ़ैन है और इसमें क्या गड़बड़ी है हम आपको दिखाते हैं। तो हम इसको पहले चेक कर लेते हैं कि इसमें हमारा करंट बता रहा है या नहीं बता रहा है। तो चलते हैं, इसका हम लीड सीरीज बोर्ड पे डाल के चेक कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसको हमने सीरीज बोर्ड पे डाल दिया है और इसको चालू कर रहे हैं। तो इसमें ना ही करंट आ रहा है और करंट की वजह से पंखे भी नहीं चल रही है। तो इसमें करंट नहीं बता रहा है, क्या प्रॉब्लम है पता नहीं चल रहा है। तो हम इसको चलिए खोल लेते हैं और खोलने के बाद फिर देखते हैं क्या होता है। तो जैसा कि हम सबसे पहले इसको चेक करेंगे, इसका वायर। तो वायर क्या है, तो जैसा कि हम पहले चेक कर लेते हैं लीड को। तो देख सकते हैं हमारी लीड यहाँ पे थोड़ी जॉइंट है, टेप से बंधा हुआ है। तो सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं और चेक कर लेते हैं कि हमारा वायर ख़राब है या क्या है। तो चलिए हम इसको फटाफट से काट कर खोल लेते हैं। तो हम जैसा कि बता दें, यहाँ से हमारा करंट जा रहा है या नहीं जा रहा है, उसके लिए हम जैसा कि देख सकते हैं, हम इसको एक बार फिर से अपने सीरीज बोर्ड पे डाल के चेक करते हैं। यहाँ से हम काट लिए हैं। तो जैसा कि देख रहे हैं, हम इसको मेन पे लगा के डाल रहे हैं। तो ये बहुत ही धीमा चल रहा है, देख सकते हैं जैसा कि, और कुछ साउंड भी आ रहा है। हमें तो लग रहा है इसका बुश जो है ख़राब है। तो इसको अभी खोलना पड़ेगा और इसका बुश जो है उसको भी चेंज करके हम इसको चलाएंगे। तो वीडियो पे बने रहिए। और इसका जो बुश है वो, तो चलते हैं, हम इसको फटाफट से पहले खोल लेते हैं दोस्तों, देखते हैं क्या होता है। वीडियो पे बने रहिए। वीडियो हमारी अच्छे लगे तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो हम इसको खोल लेते हैं, स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम खोल लें इसको। तो चलते हैं, इसको खोल लें हम। तो इसको हम आगे से खोल रहे हैं, ये फ्रंट साइड से खुलता है। पहले इसकी हम पंखुड़ी निकालेंगे, ये 3 ब्लेड का है। तो ये ओपन करने में हमें थोड़ी तकलीफ़ हो रही है दोस्तों। तो हम, जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इसकी पंखुड़ी को जो है निकाल लिए हैं और इसके जो नट लगे हैं इनको भी हम खोल लेते हैं। और फिर इसका मोटर खोल के इसका जहाँ पे बुश लगा हुआ है उसको निकाल के चेंज करेंगे। तो पहले हम फटाफट से इसको खोल लेते हैं। तो हमने चारों नट को खोल लिए हैं और इसको भी, इसका जो बैक पैनल है उसको भी निकालेंगे। तो दोस्तों वीडियो पे बने रहिए, हम जल्द से जल्द पंखे को हम ठीक करके अभी आपके सामने चला के दिखाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, जैसा कि हमने बैक पैनल को अभी निकालने वाले हैं। नट लगता है मैं थोड़ी ये टाइट जा रहा है, स्लीप है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो हमारा कैपेसिटर है, कैपेसिटर के वायर पे टेप नहीं मारा हुआ है। तो हम यहाँ पे टेप भी मारेंगे और यहाँ पास से कनेक्शन हम अलग कर रहे हैं। तो चलिए अब हम इसको फटाफट से खोल लेते हैं और इसका बुश चेंज करते हैं। तो इसको कैसे खोलते हैं दोस्तों, वो भी हम आपको वीडियो के अंदर बता रहे हैं।
तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे 4 नट लगे हुए हैं। और ये जो नट लगे हुए हैं दोस्तों, ये 8 नंबर की नट है, तो जिसको हम 8 नंबर टॉमी से खोल रहे हैं। तो इसको हमने खोल लिया है। तो ये हमारा चारों नट खुल चुका है। ये हाथ से खींचने पे नहीं खुलेगा दोस्तों, इसीलिए हम इसको ठोक के खींच रहे हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं ये हमारी मोटर है और ये बुश है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ख़राब है दोस्तों, तो हम इसको चेंज कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों जान सकते हैं, यहाँ पे ध्यान रखिए बात को, ये हमारा पैनल हो गया और ये जो है तो ये रूटर होता है और ये इसको सॉफ्ट बोलते हैं। तो हम इसको कैसे पता करेंगे कि हमारा बुश कौन सा ख़राब है या कौन सा सही है। तो ये जो पैनल है, तो पैनल में हम इसको डाल के चेक करेंगे। तो चलिए हम इसको इसमें डालते हैं और चेक करते हैं या हमारा आगे का हिस्सा ख़राब है या पीछे वाला बुश ख़राब है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा सेक हो रहा है, इसमें डग बन रहा है, ये देख सकते हैं। तो बोले तो ये पीछे का हिस्सा है जो कि ये ख़राब है, और आगे का हिस्सा हम जैसा कि दिखा दें कि ये जब डालते हैं तो देख सकते हैं इसमें कोई डग नहीं बना है। ये देखिए, ये बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है, जो कि बहुत अच्छी तरह से चल रहा है। तो इसमें का ऐसे पता कर सकते हैं कि हमारा कौन सा बुश ख़राब है। तो पीछे का हिस्सा का जो बुश है वो हमारा ख़राब है। बुश कहाँ पे होता है वो भी दिखा सकते हैं दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो ब्लैक कलर का दिख रहा है छोटा छोटा, इसको हम बुश बोलते हैं। ये दोनों साइड पे लगे होते हैं। तो ये हमारा बैक साइड का हो गया और ये फ्रंट साइड का हो गया। तो ये जो बैक साइड वाला बुश है तो ये ख़राब है, तो हम इसको चलिए फटाफट से चेंज कर लेते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखिए, यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं हम छेनी की मदद से इसमें जो कीली लगी होती हैं उसको हम काटते हैं। तो देख सकते हैं हम इसको पैर में दबा के अकेले खुद ही कैसे काट सकते हैं। तो आप ये अकेले ही कर सकते हैं बिना किसी की मदद से दोस्तों। तो हम वीडियो पे बने रहिए और ध्यान से देखिए इसको हम कैसे काटते हैं। तो देख सकते हैं एक कटिंग ब्लेड और एक छेनी, इसकी सहायता से हम इसके जो कीली हैं इसको हम काट रहे हैं और इसका बुश निकालेंगे। कि देख सकते हैं हमने कीली को निकाल दिए हैं और इसको हम खोलेंगे तो ये देखिए ये कैप की तरह रहता है और अंदर हमारा बुश होगा। तो जैसा कि ये देख सकते हैं बुश है हमारा, और ये बिल्कुल भी ख़राब है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कि ये हमारा पुराना बुश था जिसको हमने निकाल दिया है, और जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरह से कटा हुआ है और ख़राब भी हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कटा है और अंदर ख़राब भी हो चुका है। तो हमने यहाँ पे इसको बदल के और सेम साइज़ का यहाँ पे बुश डाल दिया है। तो आप जैसा कि देख सकते हैं ये जो ब्राउन कलर का दिख रहा है ये हमारा नया बुश है, और पुराना बुश ऐसा ब्लैक कलर का दिखता है जो ऑयल से हो जाता है ऐसे। तो यहाँ पे अभी हम नया बुश डाल दिए हैं और अभी इसको हम फिट कर लेते हैं फटाफट से। इसमें थोड़ी ऑयल डालनी पड़ेगी। तो चलिए हम यहाँ पे थोड़ा ऑयल डाल लेते हैं ताकि ये सूखा ना हो पाए, और इसको हम फटाफट से तो चलिए हम इसको फिट कर लेते हैं जल्दी से। तो ये है हमारा बैक पैनल दोस्तों, जैसा कि ध्यान दे सकते हैं ये हमारा बैक पैनल है। और यहाँ पे जो होल होता है यहाँ पास से हम वायर निकालते हैं, जो कनेक्शन है ये यहाँ पास कैपेसिटर कनेक्शन रहता है और मेन कनेक्शन भी रहता है। तो चलिए हम यहाँ पे आपको ये भी बता देंगे कि कनेक्शन किस में करते हैं, कैसे करते हैं। तो वीडियो पे बने रहिए, और वीडियो हमारी अच्छी लगे तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने बैक पैनल यहाँ पे फिट कर दिया है।
और जो यहाँ पे कीली लगी हुई थी तो हमने कीली को भी दूसरा डाल दिया है, नया कीली। अभी हम इसमें इसका फ्रंट पैनल जो है वो भी सेट करेंगे। तो पहले यहाँ पे जो हमारा रूटर होता है, जो रूटर सॉफ्ट होता है, पहले उसको हम डाल लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसको ऐसा फिट करना पड़ता है। ये बुलेट फर्राटा फ़ैन का है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए इसको कैसे फिट करते हैं। हमारा बैक पैनल पहले फिट हुआ और फिर ये जो रूटर सॉफ्ट होता है उसको हमने सेट कर लिया, और यहाँ पे अभी हमारा जो फ्रंट पैनल है हम उसको सेट करते हैं। तो इसको इस तरीके से हमने फिट कर लिया। ये देखिए ये पूरी तरह से अच्छे से बैठ रहा है और ये पूरी तरह से बैठ गया। तो इसका जो हम नट बोल्ट है हम इसको भी डाल लेते हैं। इसमें 4 नट बोल्ट लगते हैं यहाँ पे, और इतनी लंबी लंबी होती हैं, आप देख सकते हैं। इस पार से उस पार जा सकता है ये। तो इसको हम जल्दी से सेट कर लेते हैं दोस्तों, बस थोड़ा ही बचा, जो कि हमारा ये पूरा अच्छी तरह से चलने लगेगा। हम इसको फिट करके चला के दिखाएंगे, वीडियो पे ज़रूर बने रहिए। तो हम इसको टाइट कर लेते हैं पूरी तरह से, बस टाइट करके हम इसको फ़ैन में सेट कर लेते हैं। इसका कंडेंसर जो कैपेसिटर होता है उस पर हम इसका कनेक्शन करके और इसको सेट कर देते हैं जल्दी से। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम चारों नट को टाइट पूरी तरह से कर चुके हैं, बस एक नट और बचा है जिसको हम उसको भी टाइट कर देंगे। तो ये हमारा जो नट है ये पूरी तरह से टाइट हो चुका है। तो अब हम चलते हैं इसको कैपेसिटर पे, हम इसका कनेक्शन करते हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ पे जो कैपेसिटर कंडेंसर होता है, तो यहाँ पे जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों, ये जो रेड कलर का वायर दिख रहा है यहाँ पे अलग से निकला हुआ है, तो ये कॉमन वायर है, ये कंडेंसर का वायर है। तो हमने जो ये ब्लू ब्लू है तो इसको हमने कंडेंसर के वायर पे जोड़ दिया है, और ये कॉमन वायर को हम मेन कनेक्शन पे जोड़ देंगे। तो चलिए हम इसको फटाफट से जोड़ लेते हैं। तो दोस्तों हम इसको एक बार चला के दिखा रहे हैं आपको। तो दोस्तों थोड़ा ये हमारा सीरीज बोर्ड पे करंट लगा हुआ है, हम अभी इसको मेन बोर्ड में लगा के चेक करते हैं। तो ये मेन करंट का इसको देख सकते हैं, वाह कितनी स्पीड से चल रहा है वो आप लोग देख सकते हैं, और आवाज़ बिल्कुल भी नहीं कर रहा है दोस्तों। तो बहुत ही अच्छा चल रहा है। तो फैन पूरी तरह से ठीक हो चुका है। तो इसको हम इस पर फिट करके एक बार चला के दिखाएंगे दोस्तों, वीडियो पे बने रहिए बस थोड़ी। तो दोस्तों यहाँ पे जो वायर कटे थे हम इसमें टेप मार रहे हैं, इसको टेप मार के इसको हम फिट कर लेंगे। तो दोस्तों जैसा कि हम इस पर पंखड़ी होते हैं ब्लेड, उसको हमने फिट कर लिया है, और तो इसका जो कैप है, इसका लॉक है जो, उसको भी हम सेट कर दिए। तो अभी हम इसका ऊपर का जो पैनल होता है जाली का, उसका हम लगा देते हैं, और फिर इसको एक बार हम मेन कनेक्शन पे डाल के इसको हम चलाएंगे और इसका हवा लेंगे। तो देखिए वीडियो पर बने रहिए और कैसा हवा देता है वो भी देखिए। तो हमने पैनल को भी सेट कर रहे हैं, यहाँ पे हमारा पैनल भी सेट हो चुका है समझिए, और अब हम इसको चला के देखते हैं। तो ये हमारा पैनल जो है पूरी तरह से लॉक हो चुका है, बस इसमें एक नट डाल के इसको हम टाइट कर देंगे। तो जैसा कि देख सकते हैं हमने इसको लॉक कर दिया है, ये पूरी तरह से टाइट हो चुका है, जो कि हिलेगा नहीं, जितना ही टाइट करेंगे उतना ही अच्छा रहेगा, ये हिलेगा नहीं। तो चलते हैं हम इसका जो कनेक्शन है मेन कनेक्शन पे हम डाल के इसको चेक करते हैं। तो इसको हम सीरीज पे डालेंगे तो ये कम चलेगा, तो इसको हम मेन पे डाल के चलाते हैं और देखते हैं कैसा हवा देता है। तो हमारा ये मेन कनेक्शन है और हमने यहाँ पे डाल दिया है, और हमारा फ़ैन देख सकते हैं, वाह कितना अच्छा हवा दे रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ही स्पीड और बिना आवाज़ के, देख सकते हैं आवाज़ बिल्कुल भी नहीं दे रहा है, और पूरी अच्छी तरह से फ़ैन हमारा हवा दे रहा है।
तो यदि दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी हो आपको तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें और साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे नई वीडियो के साथ।